studying chapter number 13, North America. And today we will read the Great Central Plains of North America. So let's start. The Great Central Plains lies between the western Cordilleras and the eastern highlands. The Canadian Shield is one of the oldest plains in the world. This shield surrounds Hudson Bay from all sides. There are many lakes in the area. South of the Canadian Shield are five great lakes of sweet and fresh water. Their names are Superior, Michigan, Huron, Erie, and Ontario. And the shape of the Central Plains looks like a big triangle. तो स्टूडेंट सेंट्रल प्लेन्स जो हैं वो वेस्टर्न कॉर्डिलेरास एंड ईस्टर्न हाइलैंड्स के बीच में आते हैं और ये जो है ये बिग ट्रायंगल की तरह इनका शेप दिखाई देता है. यहाँ पर स्वीट और फ्रेश वाटर की फाइव लेक्स हैं जो कि है सुपीरियर, मिचिगन, हरोन, ईरी एंड ओंटेरियो. Now, influences of the ocean currents. The Rocky Mountain Ranges is main water divider in North America, where the flow of river divert in different directions. So, Pacific Ocean current in west, Atlantic Ocean current in east. The rivers which fall here are St. Lawrence and Arctic current in north. The rivers which fall into Arctic Ocean are Mackenzie, Churchill, Nelson, etc. Now, how is the climate of the North America? There are four factors which affect the climate of North America: the latitudinal expansion of the continent, surface diversities, permanent wind and currents. ये four factor हैं जो कि North America की climate को affect करते हैं. So, first, the latitudinal expansion of the continent. The North America extends from the tropics in south to the subtropical in the central and south to the Arctic in the north. Therefore, the southern part is comparatively hot, the central part relatively hot and cold, and the northern part very cold. It has a large variety of climates. नॉर्थ अमेरिका जो है वो साउथ में ट्रॉपिक्स तक फैला हुआ है, इसके साथ साथ सेंट्रल में सब ट्रॉपिकल रीजन तक है और नॉर्थ में जो है वो आर्कटिक रीजन तक फैला हुआ है. इसलिए जो सेंट्रल पार्ट है वो हॉट रहता है और जो सदर्न पार्ट है वो भी हॉट रहता है और जो नदर्न पार्ट है वो बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है. Effects of surface diversities. In the west, Cordillera holds the western winds and brings excess rain, while the east slope gets very less rain due to the rain shadow area. That is why the plains of Peri receive very less rain. But as we move from the plains of Peri to east, southeast plateaus and mountains, the rain increases gradually. In the north of the continent, it rains in the form of snowfall. It is very less because this area is low-lying area. अब जो वेस्टर्न कॉर्डिलेरास हैं वो जो विंड को पकड़ के रखते हैं, मतलब होल्ड करके रखते हैं, और इसके साथ जो ब्रिंग्स रेन जो है वो इसलिए स्लोप्स एरियाज में बहुत कम होती है और जैसे जैसे और इसलिए ये जो बढ़ता जाता है फिर शेडो जो प्लेन एरियाज है वहाँ पर भी जो रेन है बहुत लेस क्वांटिटी में ही लोग रिसीव कर पाते हैं. और जिस तरह से फिर जैसे ही मूव करते हैं प्लेन्स के ईस्ट एरिया में, साउथ ईस्ट प्लेट्यूज और माउंटेन्स में, तो रेन इंक्रीज हो जाती है. नाउ इफेक्ट ऑफ परमानेंट विंड. इन द वेस्ट कॉर्डिलेरास इन एंड हाईलैंड्स इन द ईस्ट, बोथ एक्सटेंडिंग फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, हैव हैवी वेरी वास्ट प्लेन. द पोलर विंड्स फ्रॉम नॉर्थ इन विंटर एंड द हॉट समर विंड्स फ्रॉम साउथ अफेक्ट द वेस्ट वास्ट प्लेन्स. देयरफॉर इट इज कोल्ड इन विंटर एंड हॉट इन समर. अब जो परमानेंट विंड होती हैं कॉर्डिलेरास जो होते हैं वो हायर लैंड में ईस्ट और वेस्ट दोनों ही साइड में बहुत बड़े एरिया में एक्सटेंड करते हैं, और इसकी वजह से जो प्लेन एरियाज होती हैं, जो विंड होती हैं प्लेन एरियाज में विंटर टाइम में कोल्ड विंड देती हैं और समर टाइम में हॉट विंड्स ब्लो करती हैं. Because of the atmospheric pressure, western ice start blowing over western California. This brings winter rains to California.
एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण कैलिफोर्निया कैलिफोर्निया में वेस्टर्न कैलिफोर्निया में जो होती है रेंज होती है वो ठंड में होती है. एंड द मॉनसून विंड्स अफेक्ट द मैक्सिकन रीजन. नाउ इफेक्ट ऑफ करंट्स. द हॉट एंड कोल्ड करंट्स फ्लोइंग नियर कोस्ट अफेक्ट द क्लाइमेट मोस्टली. द गुल्फ स्ट्रीम फ्लोज अलॉन्ग द साउथ ईस्टर्न कोस्ट ऑफ द कॉन्टिनेंट एंड द अलास्का करंट फ्लोज अलॉन्ग द नॉर्थ वेस्टर्न कोस्ट. बिकॉज ऑफ द अफेक्ट ऑफ दीज करंट्स द टेम्परेचर नियर द कोस्ट डज नॉट डिप वेरी लो एंड वेरी एंड दे रिसीव सम रेन ऑल्सो. द कोल्ड लेबरेडर करंट पासिस बाय द नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट and the California current flows along the southwestern part. They make the climate of these coastal regions extremely cold. अब hot और cold current जो होती हैं वो इस area को बहुत ज़्यादा affect करती हैं. Southern eastern coast में Gulf streams flow होती है और northwestern coast में Alaska current flow होती हैं. और इन करंट्स के कारण इन एरियाज़ में जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा लो नहीं हो पाता है और इसलिए वो कम रेन को थोड़ी बहुत रेन रिसीव वो कर पाते हैं. अब जो कोल्ड लेबरेडर करंट होती हैं वो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में और साउथ वेस्टर्न पार्ट में कैलिफोर्निया करंट फ्लो होती हैं और ये जो हैं ये क्लाइमेट को बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली कोल्ड कर देती हैं. Now distribution of rainfall. The continent receives most of its rainfall during summer. There are three western regions which get heavy rainfall in the inland due to the effect of the trade winds in Central America and Southeast area due to closeness of Gulf Stream due to the westerly winds on the western coast of the British Columbia. अब यह नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है यह समर के सीज़न में बहुत रेनफॉल को रिसीव करता है और थ्री वेस्टर्न रीजन्स हैं जहां पर हैवी रेनफॉल होता है. आयरलैंड में ट्रेड विंड्स के कारण हैवी रेनफॉल होता है. सेंट्रल अमेरिका और साउथ ईस्ट एरिया में गुल्फ स्ट्रीम के कारण गुल्फ स्ट्रीम क्लोज है उसके कारण बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होता है. ब्रिटिश कोलंबिया में वेस्टर्ली विंड्स के कारण बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होता है. जैसे जैसे हम ईस्ट कोस्ट से वेस्टर्न एरियाज की तरफ बढ़ते हैं तो रेनफॉल जो वो है वो कम होता जाता है. नॉर्थ अमेरिका एनुअल रेन एंड टेम्परेचर द मैप इज गिवन हियर. यू कैन अंडरस्टैंड वेयर इज हैवी रेनफॉल वेयर इज लो रेनफॉल. So read the map and if any doubt you can ask me in doubt class. Natural vegetation and wildlife. Climate and physical features have great influence on natural vegetation as the origin and growth both depends on the climate. North America is a continent where barren Mediterranean vegetation, all type of vegetation of world are found. The distant northern part of the tundra remains covered with snow for maximum period of the year. Mostly the land is covered under snow so big trees cannot grow. अब कोई भी देश हो वहाँ पर वहाँ की फिजिकल फीचर और क्लाइमेट नेचुरल वेजिटेशन को ग्रो करने में हेल्प करता है. तो नॉर्थ अमेरिका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पर कि नेचुरल वेजिटेशन पाया जाता है. बहुत डिफरेंट टाइप के लगभग सभी टाइप के नेचुरल वेजिटेशन वहाँ पाए जाते हैं और मोस्टली जो है वो वहाँ पर बिग ट्रीज़ नहीं होते हैं क्योंकि स्नोफॉल होता है तो वहाँ पर बिग ट्रीज़ ग्रो नहीं कर पाते हैं. In the south of tundra, the wide stretch of east to west experience very cold winter and the summer is normal. In this entire area, the coniferous forest belts are found. अब तंद्रा जो एरिया है वहाँ के साउथ में जो बहुत ज़्यादा कोल्ड विंटर होती है बहुत ज़्यादा ठंड होती है विंटर के समय में और समर जो है वहाँ नॉर्मल रहती है गर्मी बहुत नहीं होती है. The branches of trees stoop low and is conical in shape. Such forests are known as coniferous forest. Heavy snowfall occurs here. The top of the trees which are in cone shape does not hold the snow and it falls on the earth and so the branches are stopped. People who work in the forest and cut trees are called lumberjacks in the Canada.
अब यहाँ पर जो ट्रीज होते हैं वो उन कॉर्नर, उनका जो टॉप एरिया रहता है, टॉप रहता है वो कॉर्नर की तरह होता है, तो वहाँ पर जब रेनफॉल स्नोफॉल होता है तो वो वहाँ पर रोक नहीं पाती हैं और वो सीधा आकर के स्नोफॉल जड़ के पास आ जाता है और इसकी वजह से सारी जो ब्रांचेस होती हैं वो स्टॉप हो जाती हैं, नहीं बढ़ पाती हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा लंबे पेड़ नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा ब्रांचेस नहीं होती हैं वहाँ पर पेड़ों में। और इस तरह के जो फॉरेस्ट हैं उनको कॉनिफेरस फॉरेस्ट बोला जाता है। वहाँ पर जो लोग पेड़ों को काटते हैं उनको लम्बर जैक्स बोला जाता है कैनेडा में। नाउ हियर इज मैप गिवन नॉर्थ अमेरिका नेचुरल वेजिटेशन, सो यू हैव टू रीड द मैप कि कहाँ कहाँ पर हाईलैंड है, कहाँ कहाँ पर सेमी डेजर्ट वेजिटेशन है, कहाँ पर हाई डेजर्ट वेजिटेशन है, ये सारा आपको गल्फ ऑफ मैक्सिको में किस तरह से ये पूरा आपको कलरफुल बताया गया है। तो यू कैन रीड दिस मैप एंड इफ एनी डाउट यू कैन आस्क मी इन डाउट क्लास। स्टूडेंट्स यू हैव टू रीड द चैप्टर डीपली एंड केयरफुली एंड वर्ड टू वर्ड, आई विल गिव यू ओनली समरी नेक्स्ट इन नेक्स्ट वीडियो।